हेलो। आज हम डॉम्स की कुछ चीज़ें आपके सामने अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। स्टेशनरी की ये वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो चलिए देखते हैं आज हम डॉम्स की कौन सी स्टेशनरी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे बाई कलर पेंसिल्स, और इसमें आपको 12 शेड्स जो है वो देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको 12 शेड इसमें मिलेंगे और हम इसे ओपन करके भी आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। तो इसकी जो है एमआरपी हम देख लेते हैं। तो 60 रुपीज़ इसकी एमआरपी यहाँ पर दी हुई है। तो चलिए अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। आपको इसमें मिल जाते हैं 12 अलग अलग शेड्स, और इसमें आपको डार्क शेड और लाइट शेड दोनों शेड आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया बढ़िया शेड जो है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको दोनों तरफ से आप इसको यूज कर सकते हैं, एक तरफ से लाइट और एक तरफ से डार्क। तो चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में। दूसरा देखते हैं हम वाटर कलर केक पैक, और ये केक पैक में आपको मिलेंगे 12 शेड्स। इसके साथ साथ एक ब्रश मिलने वाला है, और ये देखिए इसका डिजाइन भी बहुत ही अच्छा सा है। इसकी एमआरपी है 65 रुपीज़। तो चलिए इसे भी हम ओपन करके देख लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट शेड्स जो है वो 12 शेड्स आपको इसमें देखने मिलेगा। उसी के साथ साथ आपको एक ब्रश भी इसमें आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो जल्दी से लाइक कर दो दोस्तों। उसी के साथ साथ आपको मिलता है एक इरेजर, एक शार्पनर। अब हम देखेंगे ऑयल पेस्टल्स। इसमें भी आपको 12 शेड देखने के लिए मिलेगी। और ये बॉयल जो ऑयल पेस्टल्स है उसकी एमआरपी है 50 रुपीज़। तो चलिए इसे भी हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए 12 डिफरेंट डिफरेंट शेड्स आपको ऑयल पेस्टल्स में देखने के लिए मिलने वाले हैं। उसके बाद आएंगी वाटर कलर पेन्स यानी स्केच पेन्स। इसमें भी आपको 12 शेड्स जो है वो मिल जाते हैं। इसकी एमआरपी 15 रुपीज़ है। तो यहाँ पर देखिए आपको इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट शेड्स जो है वो देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएंगे। बहुत ही बढ़िया। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो जल्दी से लाइक कर दो दोस्तों। उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर रखी हुई है एक डॉम्स की एक्स्ट्रा डार्क पेंसिल। सुपर डार्क। और सबसे लास्ट हम देखेंगे ये ग्लिटर कलर्स। तो यहाँ पर इसमें आपको 3 शेड देखने के लिए मिल जाएंगे। इसकी एमआरपी हम देख लेते हैं। तो इसकी एमआरपी है ₹20, और इसमें ग्लिटर शेड आपको मिलने वाले हैं 3 बहुत ही अच्छे और डिफरेंट डिफरेंट शेड्स जो है वो आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पर पहला शेड है वाइट यानी थोड़ा सा ग्रेइश यानी सिल्वर, एंड गोल्डन एंड ब्लू। तो ये तीनों ही शेड बहुत ही अच्छे हैं। तो आज के हमारे डॉम्स के स्टेशनरी का कलेक्शन आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कर दो। बाय बाय।